बहादुरगढ़ में आपका स्वागत है। फ्री का 74 किलोमीटर, दिल्ली 40 किलोमीटर रह गए यहाँ से। 40 किलोमीटर दिखा रहा है दिल्ली यहाँ से। बाकी अपना घर तो यहाँ से बस कितना 20 किलोमीटर रह गया, क्योंकि कश्मीरी गेट तक दिखा रखा है 40 किलोमीटर है। तो मैं आपको एक वीडियो दिखाने वाला हूँ जिसमें कि ये SG कैम की वायर है, ये जो हमने खरीदी थी। देखो, अरे अरे लूट लिया उसने, मतलब ये कनेक्शन ऐसे इसमें था और 1600 रुपये की मेरी खरीदी थी और मेरे पैसे सारे बर्बाद हो गए। तो मैंने ये देखो, आपको दिख रहा है ये कनेक्शन मैंने ये कनेक्ट किया है। आपको जूम आउट करके दिखा देते हैं, एक मिनट रुक जाइए। हाँ हाँ हाँ, दिख गया आपको? देखिए, एक तरफ प्लस वायर दिखाई दे रहा है और एक तरफ माइनस वायर दिखाई दे रहा है। तो प्लस वायर की जगह आपको क्या करना है, ये रेड वाली लगानी है प्लस की जगह पे, ठीक है। और ये जो ऑरेंज कलर की है ये माइनस की जगह पे लगानी है, बस कुछ नहीं करना। ये माइक जो है आपको सेम यही माइक खरीदना है मार्केट में जाके। देखो, ध्यान से देख लो, तभी आपको एकदम क्लियर आवाज सुनाई देगी। और जब भी आप व्लॉग बनाएंगे या फिर बाइक राइडिंग करेंगे, और कुछ नहीं खर्चा है, सिर्फ 50 रुपये में आपका काम होना है। फिर उसके बाद में सारा इसके अंदर फिट करके पैक करके आपको रिकॉर्डिंग करके सुनाऊंगा, ठीक है ना। तो चलो ठीक है, मैं अभी हटाता हूँ इसको यहाँ से, ठीक है। आपको अंदर पैक करके दिखाता हूँ इसको, ठीक है। मोबाइल पे ना अच्छे से दिखाई देती है। फास्ट फॉरवर्ड कर लेना तुम, ठीक है ना। बंटी भाई, अगर किसी के पास पुराना माइक है तो उसी के अंदर हो जाएगा ना सारा जुगाड़? बिल्कुल बिल्कुल, आपको SG कैम की एक वीडियो बस लेना है, उसको काट के निकाल देना है। और जो से मैंने आपको बताया है, यही माइक आपको ढूंढना है कहीं ना कहीं से, और इसको आपको SG कैम के अंदर फिट कर देना है। आपको कोई भी जुगाड़ जो दिखाते हैं नेट पे, क्या नाम है, और बंदे कि भाई बाहर इतना लगा, 700 लगे, 800 लगे, कोई खर्च करने की जरूरत नहीं है। आप देखना इसकी रिकॉर्डिंग, आप तो भाई दिखाएंगे, फिर मुझे बोलना। सब लोग पैसे, हर कोई मतलब जुगाड़ के चक्कर में अपने अपने बिजनेस के बारे में सोचता है। हमें बिजनेस नहीं चाहिए, हमें चाहिए कि हमारे जो फ्रेंड है, भी लोग बुलाने वाले हैं, जो राइडर है, उनका फायदा होना चाहिए। क्या करना है, इसके अंदर डालना है ऐसे करके, ठीक है। ये इसके अंदर ऐसे डाल के और थोड़ा सा ध्यान से इसके अंदर करना है ताकि आराम से चला जाए। मैं करता हूँ आपको, मैं पॉज करके आपको बताता हूँ। पूरा अंदर कर लिया, बाहर आ गया। अब इसको मैं आपको माइक लगा के दिखाता हूँ इसमें, ठीक है। भाई माइक भाग रहा है, इसको रोकने के लिए भागे ना ये क्यों किया बंटी भाई? अरे ताकि इसको ना, ये अब ये भाग रहा है, टांका लगाने में दिक्कत हो रही है। ओके ओके, हाँ, अब इसका रुक जाएगा, टांका आराम से लग जाएगा, गलत ना लगे। नहीं। आपको बस ध्यान रखना है कि रेड वायर जो है वो आपको प्लस में लगानी है, और ये ऑरेंज कलर की वायर है, इसको माइनस में लगानी है, बस, और कुछ नहीं करना। थोड़ा सा पेस्ट लगाते हैं ताकि ये कैच कर ले, ठीक है।
थोड़ा सा बस। बहुत बारीक है ना। हाँ थोड़ा सा बारीक है, बट एक बार लग जाएगा तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एक तो लग गया, अब मैं इसको भी, एक टांका लग चुका है मेरा, अब दूसरा भी ट्राई कर रहा हूँ, फटाक से लग जाएगा। कोई दिक्कत नहीं होनी है आपको। अगर नहीं आता है तो किसी भी मोबाइल वाले के पास जाके आप उससे कहना भाई माइक में टाँके लगा दो, बस आपसे 50-60 रुपये लेगा, वो ज़्यादा दिक्कत थोड़ी ना होनी है आपको। अगर फिर भी नहीं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो रही तो बाकी डिस्क्रिप्शन उसमें आप भाई का नंबर डाल दूं मैं, या फिर डिस्क्रिप्शन लिंक में मेरा नंबर डाल देंगे और आप मुझे कॉल करके बता लेना कैसे करना है, मैं सब बता दूंगा आपको। ये देखिए हमारे जो है दोनों के दोनों लग चुके हैं, ठीक है, दिख गया ना। अब देखो प्लस में देखो मैंने क्या लगाया है, रेड लगाया है, और माइनस में वी लिखा है जहाँ पे, वो लगा दिया। आपको ऐसी माइक ढूंढना है, तभी आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगी।